आज हम बात करेंगे आपके एनटीए जेएनयू के बारे में, जिसमें आपके कुछ एग्जाम है, जिसमें लगभग आपके स्किल टेस्ट भी होने वाला है या फिर टाइपिंग टेस्ट भी होने वाला है। तो इसमें मैं आपको अपडेट देना चाहता हूँ कि आपके आगे क्या प्रोसेस होगा और कब होगा और कितना टाइम आपको मिलेगा। यानी कि आज आपके डेट हो चुकी है 21 जून। तो 21 जून के बाद यानी कि अभी आपके पास कितना टाइम है टाइपिंग के लिए या फिर किसी के स्किल टेस्ट है तो उसके लिए, वो मैं आपको थोड़ा प्रोसेस आपको बता देता हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, जिससे आपको सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो चलते हैं। देखो, जैसे कि आपके ऑलमोस्ट आपके एग्जाम भी समाप्त हो चुके हैं और सभी की आंसर की भी आपने लगभग किसी ने सभी ने लगभग चेक कर लिया। कुछ कैंडिडेट रह चुके हैं, तो अभी तो इसका कोई इशू नहीं है, अभी चेक नहीं कर पाएंगे, अभी आपको सीधा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो देखो, अभी आपके रिजल्ट आने के चांस मैंने आपको पहले बता चुका हूँ। तो रिजल्ट आपके लगभग जुलाई के एंड तक, मतलब 20 जुलाई के बाद आपके आने के चांस बन सकते हैं। तो 20 जुलाई के बाद अगर आपका रिजल्ट आएगा तो मिनिमम यानी कि कम से कम आपके पास स्किल टेस्ट के लिए रिजल्ट आने के बाद 15 से 20 दिन का समय बचेगा। यानी कि रिजल्ट आने के बाद 15 से 20 दिन बाद आपका स्किल टेस्ट या फिर टाइपिंग टेस्ट आपके हो सकता है, और ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास लगभग 2 महीने, यानी कि रिजल्ट आने के बाद 2 महीने के अंदर आपके स्किल टेस्ट हो सकता है। पर मेरी मानो तो आपके लगभग 95% चांस आपके यही रहेगा कि आपके रिजल्ट आने के बाद 15 से 20 दिन बाद आपका स्किल टेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ये यानी कि हर एग्जाम में लगभग ऐसा देखा गया है। बिल्कुल आपके इसी एग्जाम में आपके ऐसा देखा जाएगा। यानी कि आज आपके 21 जून हो चुकी है, जुलाई को अगर आपका रिजल्ट आता है तो यानी कि 1 महीना तो ये और 20-25 दिन आपके हो, यानी कि मान के चलो कि 2 महीने का आपके पास अभी समय बचा है स्किल टेस्ट की तैयारी करने के लिए। तो अभी से आप अपने स्किल टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। तो देखो, अभी आपको ये भी डाउट होगा कि हम कितना स्कोर करने इसके बाद स्किल टेस्ट की तैयारी करें, तो वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। तो उसके अगर यानी कि 200 अराउंड आपके अगर यूआर के नंबर है तो आप स्किल टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। तो इससे भी अगर थोड़ा आपको ऊपर नीचे है, यानी कि 10 नंबर तक अगर आपके नीचे भी है 91-90 के आसपास, तो भी आप तैयारी करें, क्योंकि इसमें आपके नुकसान होने वाला नहीं है। क्योंकि आगे और भी बहुत सी वैकेंसी आएगी जिसमें आपकी टाइपिंग मांगी जाएगी, तो आप अपनी टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं। और बाकी सभी कैटेगरी में आप 10-10 नंबर कम करते हुए जरूर चलना, जिससे आपको स्किल टेस्ट आपको, क्योंकि एंड वक्त पर आप स्किल टेस्ट में इतनी प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे कि जिससे आपका सिलेक्शन हो सके। क्योंकि स्किल टेस्ट लगभग सभी लोग यानी कि पहले से एडवांस में टाइपिंग करते हुए चलते हैं, तो वो लगभग 35 बीपीएम की इंग्लिश टाइपिंग कर पाते हैं। तो मैंने आपको लगभग जो इंपॉर्टेंट अपडेट है वो आपको बता दिए। तो और कोई आपके में डाउट होता है तो मुझे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।